अरे ये क्या, मैंने बटन पहले ही दबा दिया, चूहा तो उड़ गया। ए हंस, अंडा देकर जाओ वरना गिरा दूंगा, तुम्हारा सिर फूट जाएगा, समझे? ठीक है, मैं तुम्हें एक अंडा देता हूँ, ये लो बड़ा सा अंडा। ठीक है, अब तुम जा सकते हो। रुको प्यारी चिड़िया, और पहले अंडा देकर जाओ। अरे भूतिया मोटू, मेरे पास अंडा नहीं है, पर मैं तुम्हारे चैनल को सब्सक्राइब करवा सकती हूँ। क्या तुम मेरे चैनल को सब्सक्राइब करवाओगी? ठीक है, करवा दो, फिर मैं तुम्हें यहाँ से जाने दूंगा। अरे दोस्तों देखो मत, सब लोग चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दो, फिर भूतिया मोटू मुझे यहाँ से जाने देगा, इसीलिए सब लोग प्लीज सब्सक्राइब कर दो। अरे वाह, सबने सब्सक्राइब कर दिया है। चलो अब तुम यहाँ से जा सकती हो।